सवाल नंबर 21, लीवर किसका भरपूर स्रोत है? तो गाइज हमारे पास ये ऑप्शन ए के अंदर है खनिज, बी ऑप्शन में है प्रोटीन, सी ऑप्शन में है शर्करा, डी ऑप्शन में है वसा घुलनशील विटामिन। तो गाइज हमारे पास यहाँ समय शुरू होता है 5, 4, 3, 2, 1। तो गाइज इसका जो सही जवाब है वो है डी, वसा घुलनशील विटामिन। आपका क्या जवाब था साथियों? कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। वीडियो यदि पसंद आए तो प्यारा सा लाइक दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।